भाई ट्रैक्टर की ये 3 सबसे सस्ती मॉडिफिकेशन जो आपके ट्रैक्टर को भोकाली बना देगी, और लास्ट वाली तो आप खुद भी करवा सकते हो अपने ट्रैक्टर में। हाँ, तो नंबर 3 पर आता है सिद्धू मूसेवाला म्यूजिक सिस्टम। भाई ये म्यूजिक सिस्टम तो हर ट्रैक्टर पे जच जाता है। इसका प्राइस है 20,000 रूपए। नंबर 2 पर आता है ट्रैक्टर छतरी। अगर ट्रैक्टर से दम लगा के काम लेना है तो ट्रैक्टर में एक ट्रैक्टर छतरी तो लगवाना पड़ेगा ना मेरी जान। इसका प्राइस है पूरे 25,000 रूपए। लेकिन उससे पहले पिछली बार 70,000 लोगों ने लाइक किया तो उन्हें बढ़िया बढ़िया गुड न्यूज मिली थी। किसी को 500 का नोट मिला था तो कोई अपनी क्लास में फर्स्ट आया, और किसी को तो घर वालों ने आईफोन ही दवा दिया। अगर आप भी इस वीडियो को अभी लाइक करते हो तो आपको 24 घंटे के अंदर एक गुड न्यूज मिलेगी। ज्यादा सोचो मत, गुड न्यूज के लिए एक क्लिक ही तो करना है। नंबर 1 पर आता है ट्रैक्टर बम्पर। अगर ट्रैक्टर की सेफ्टी चाहते हो तो ट्रैक्टर बम्पर रखवा लेना, वरना नतीजा आपके सामने होगा।